हेलो, तो आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ हाउ टू मेक ब्रेसलेट्स ऑफ कंजक। पहले आपको इतना इलास्टिक ले लेना है। और हाँ, मेरे को 9 ब्रेसलेट्स का ऑर्डर मिला है, वो मेरे लिए खुशी की बात है। तो चलो पहले तो हम इसमें नॉट टाई करेंगे। तो हमने इतना नॉट टाई कर लिया, तो हमने डिसाइड कर लिया कि हम ऐसे ग्रीन कलर वाले बीड्स से ब्रेसलेट बनाएंगे। ऐसे 1 बाय 1 बीड्स अंदर इंसर्ट करने हैं आपको। तो हमारा ये 1 ब्रेसलेट इज कंप्लीट, यू कैन सी। ये देखो ब्रेसलेट्स का मैजिक। तो अभी मैं आपको एक एक ब्रेसलेट पहन कर दिखाने वाली हूँ, ठीक है? तो देखो, ये मैं लाई हूँ एक पहली कंजक का ब्रेसलेट। देखो कितना क्यूट है और अच्छा है। ये देखो और एक कंजक का हार्ट वाला ब्रेसलेट, कितना अच्छा मैंने बनाए हैं। ये छोटी कंजक का ब्रेसलेट मैं आपको पहनकर नहीं दिखाने वाली, बल्कि ऐसा दिखा रही हूँ। और एक छोटी कंजक, ये और एक छोटी कंजक का ब्रेसलेट, इसके बाद और एक छोटी कंजक का ब्रेसलेट। ये देखो, ये भी कितना क्यूट कंजक का ब्रेसलेट है, आपको पसंद आए? ये थोड़ी बड़ी कंजक का ब्रेसलेट है, ये मैं आपको पहनकर भी दिखाती हूँ। ये देखो कितना अच्छा है। और एक कंजक का ब्रेसलेट, देखो ये और एक कंजक का ब्रेसलेट। अच्छा है तो वीडियो को लाइक करना ज़्यादा से। ये देखो और एक कंजक का ब्रेसलेट, देखो कितना अच्छा मैंने बनाया है। ये देखो और एक कंजक का ब्रेसलेट, और ये कलरफुल भी है। रेनबो जैसा है ये। ये देखो, ये है बटुक राजा का ब्रेसलेट। देखो मैं आपको पहनकर भी दिखाती हूँ। ये देखो, एक साइड भी अलग बीट्स है और ये साइड भी अलग बीट्स है। इसमें ब्लू और ब्लैक दोनों मिक्स कलर है और बीच में आँखी है और साइड में ब्लैक कलर है। इसको पहले तो इसको हम आईज नहीं बोलते, इविल आई बोलते हैं, लेकिन चलेगा। આ જોવો તો હું ખરેખર રિંગ્સ લાવી છું તમારા માટે. તો અગર તમને જોઈએ તો તૃષાબેનથી તમે માંગી શકો છો. બ્રેસલેટ છે, વીટી છે અને ડિસ્કાઉન્ટમાં તમે હે ને 50 રૂપીસ અમે મતલબ 50 રૂપીસ હતા તો અમે હે ને ઓફરમાં અમે 20 રૂપીસ વેચી છીએ. તો અગર % ડિસ્કાઉન્ટ એ પણ બી આ નવરાત્રિમાં. તમને અગર આ વિડીયો પસંદ આવી તો તમે તૃષાબેનના ફોનમાં લાઈક, શેર, સબસ્ક્રાઇબ કરજો ને